सर्दी खांसी के लिए अजवायन के फायदे। नंबर 1। इसके चूर्ण की 2 से 3 ग्राम मात्रा को गर्म पानी या गर्म दूध के साथ दिन में 2 या 3 बार लेने से भी जुकाम, सिर दर्द, नजला, मस्तकशूल, कृमि पर लाभ होता है। नंबर 2। कफ अधिक गिरता हो, बार बार खांसी चलती हो, ऐसी दशा में अजवायन का सत 125 मिलीग्राम, देशी घी 2 ग्राम और शहद 5 ग्राम में मिलाकर दिन में 3 बार खाने से कफोत्पत्ति कम होकर खांसी में लाभ होता है। नंबर 3। खांसी तथा कफ ज्वर में अजवायन 2 ग्राम, छोटी पिप्पली आधा ग्राम का क्वाथ बनाकर 5 से 10 ग्राम की मात्रा में सेवन करने से लाभ होता है। नंबर 4। खांसी में 1 ग्राम अजवायन रात्रि में सोते समय मुलेठी 2 ग्राम, चित्रक मूल 1 ग्राम से निर्मित काढ़े को गर्म पानी के साथ सेवन करें। नंबर 5। 5 ग्राम अजवायन को 250 ग्राम पानी में पकाएं। आधा शेष रहने पर छानकर नमक मिला रात्रि को सोते समय पी लें। नंबर 6। खांसी पुरानी हो गई हो, पीला दुर्गंधमय कफ गिरता हो और पाचन क्रिया मंद पड़ गई हो तो अजवायन का अर्क दिन में 3 बार 25 से 25 ग्राम की मात्रा में पिलाने से लाभ होता है। इस दवाई के इस्तेमाल करते समय खाने पीने का ध्यान रखें। कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम, तली हुई और खटाई वाली चीजें खाना बंद कर दे।